तो आज मैंने सोच लिया कि क्यों ना एक मिनी सा व्लॉग भी बना लेते हैं। तो चलिए मिनी व्लॉग स्टार्ट कर लेते हैं। अभी शाम का बजे हैं 7 और मैं बाहर आ गया हूँ। देखिए मौसम इस व्लॉग को मैं यहीं पर एंड भी कर लेता हूँ क्योंकि